सवात में जिंदगी बदल कर रह गई है। सवात और इसके गिरदोनवा में मानसून बारिशों ने तबाही मचा ली है। शदीद बरसाती पानी ने घरों को बहा दिया, रास्ते मुंजमद हो गए और हजारों लोग मुतासिर हुए हैं। सिर्फ गुज़श्ता हफ्ते में सवात, बुनीर, शंगाला और दिगर अजला में ही सैकड़ों अफराद जाँ बहक हुए और उठाए जाने वाले हजारों मुतासिर हुए हैं। कलीदी रास्ते बंद, अमदादी कार्रवाइयाँ जारी और हुकूमत और फौज अमदाद पहुँचाने में मसरूफ है। माहिरीन कहते हैं ये कैटास्ट्रोफ क्लाउड बर्स्ट की वजह से है। 1000 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश एक घंटे में, जो मानसून की शिद्दत और मौसमियाती तब्दीली का नतीजा है।